દાજી જય શ્રી કૃષ્ણ હર હર મહાદેવ બધા અને મારા વ્લોગમાં તમારા બધાનું હાર્દિક સ્વાગત છે અને સરસનો જો કાલે વરસાદ આવ્યો હતો સરસની નદી આવી હતી અને માંડી પાક બનાવ્યો હતો એવું બધી જો કાલનો હતો ત્યાં આજે મૂકીશ જો ગમે તો લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઇબ કરજો અને જય હનુમાન દાદા મારે મોજ કરે જય શ્રી રામ દત્ત હનુમાનજી શું વિચાર છે કે કર્યા વગરનું કંઈ મળતું નથી કરેલું ફોગટ જતું નથી ગીતાનો સાર છે ગમે તો લાઈક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ માતાજી જો કામ બામ થઈ ગયું છે મારે કપડાં સુકાઈ બારે અને આજે લાઈટ નથી અને જો ઝાડવાન બાળવાન બધું એમ મસ્ત મસ્ત દેખાય છે ને મહાદેવ લીલા લેર કરે છે દેખાડું જો કશ્મીર જેસી कश्मीर जैसा फीलिंग आ रहा है वादरान गोटान गोटान तड़को निकल होती नदी देखा है जो में ये मूँगफली है इसका मांडवी पाक बनाना है तो पहले इसको थोड़ा सा सेक लेते हैं फिर उसकी छाल होती है ना वो उतार कर फिर मिक्सचर में पीसेंगे हमारे गुजरात का फेवरेट मूंगफली का मांडवी पाक हम हम गुजराती इसको मांडवी पाक कहते हैं मांडवी कही आने मूंगफली ये मूंगफली का मांडवी पाक बनाना है वो कंटिन्यू रहे इसको वो बिगड़े हुए दाणे होते हुए ने वो निकाल दिए हैं मैंने बच्चे से सीख जाए फिर उसकी छाल उतार कर मिक्सचर में पीसेंगे और चाशनी लेकर उसका बर्फ़ी जैसा टुकड़ा बनाएंगे और मांडी पाक बनाएंगे और वो फरार में चलते हैं वो उपवास होते हैं ना, तभी हम लोग उसको खाने में खाते हैं ये सेकने लगी है तो थोड़ी देर के लिए सुखा देना फिर उसकी छाल काटूंगी वरना गर्म गरम नहीं छालने करती ये मूंगफली नीचे उतार लेते हैं वो तो ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, फिर उसकी छाल निकालेंगे आधा घंटे के बाद क्योंकि मेरे को भी बहुत काम है और दाना मैंने रख दिया है ठारने के लिए वो उसकी छाल उतारती हूँ उसको बनाना है मांडवी पाक समझ गए सब छाल निकल जाएगी फिर उसको हम मानवी पाक बनाएंगे बर्फी जैसा बनेगा तोड़ा तोड़ा, तोड़ा ये छाल निकल जाएगी देखो हिंदी में आज मुझे ब्लॉग बनाना है जो ये देखो ये छाल निकल रही है अच्छी तरह से फिर धोरा धोरा हो जाएगा एकदम वाइट जैसा मांडवी बनेगा मेरा देखो जो पोतरी भी निकल रही है ये देखो जो दाना है उसकी पोतरी मैंने निकाल दी है अब उसको क्रश कर लेते हैं वो थोड़ी सी पोतरी है उसको मैं पंखे में जाकर ऐसे ऐसे करके निकाल देंगी अब मैं चाहती हूँ हमारा मिक्सर है इसमें हम डालते हैं मूगफली का दाना और पीसेंगे उसको इसको बंद कर देते हैं को ये सब मिक्सचर में क्रश हो गया एकदम जीना वाइट वाइट हो गया लिए हमने नारियल का ये टोपला बना और उसको हम खमणेंगे नारियल को ये हमारी खमणी है ये हमारा नारियल है उसको हम खमणेंगे ताजा ताजा, ताजा खमण काटेंगे इसमें से बासी खमण नहीं अच्छा लगता देखो कितना अच्छा निकल रहा है उसको बहुत मेहनत लगती है तो हो है और तो के माली पाक में ये डालेंगे देखो कितना अच्छा निकला है खमन देखो हमने सारा खमन निकाल दिया है इसमें ले लूँगा खमन देखो कितना अच्छा है देखो ये मूँगफली का भूखा है ये खमण का भूखा है ये सुगर है और ये मेरा लोया है इसमें डालूंगी मैं खाण इत लेकिन शुगर इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी और ये ने ये मैंने रख दिया सगड़ी पर ये लोया मेरा तावी था है इसमें से इसको मैं हलाऊंगी और फिर चाशनी आ जाएगी ओ मेरा लड़का आ गया रे बाबा ये क्या बन रहा है? ए? ये क्या बन बन रहा रहा है है ये ये हमारा फेवरेट देखो गई ये मैं भूल गई इसमें डाला था ये चारणी आ गई थी और इसमें मैंने मुंगफली का भूखा डाला और मैं भूल गई सॉरी वो लेकिन मेरी हिंदी कैसी लगी ये आपको बताना ये वाला भाई है ना मुझको डांटता है बहुत वो दूसरे वाले वो दूसरी बार खाना मेरे मूँगफली का ये बर्फी तैयार हो गई है अब इसमें थारी में डाल दो थोड़ा सा घी थारी में डाल देती हूँ कि वो चिपकना चाहिए इसलिए ये हमारी गाय का घी है हमारी गंगा का है की अब इसमें डाल दूँ राम भैया थोड़ी सी मदद चाहिए तेरी पण ये इसमें डाल देती हूँ ये मेरे रामदेव भैया है ना वो के दिवस ने कहते थे कि मुझको मम्मी मुझ मूंगफली मुझ का पाक बना दे और आज बना दे हाँ <laughs> मूंगफली का पाक इसको बोलते हैं मांडवी पाक नहीं बोरे मस्त मस्त हारी दे अच्छी तरह से जम गया है अब इसका हम પીસ બનાવી લેતે હે લેને ના પપ્પા બે જો કેવું છે રામજી ભાઈ રિવ્યુ કેવું આયું બરોબર છે બરોબર છે બરોબર છે કેવું જય હો બરોબર છે જય હો જય હો એ મૂભાવવાના કોઈ નીચે બેન કાલે મેં હિન્દી બોલવાની થોડીક કોશિશ કરી હતી જે આમાં ગડબડ થઈ ગયું હોય તો માફ કરજો અને મારો વિડીયો ગમે તો લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જય માતાજી